दोस्तों, बारिश का मौसम आ गया है और इस बारिश के मौसम में हम आपको गाढ़ा सा पकौड़ा खिलाने वाले हैं। दोस्तों, बारिश के मौसम में पकौड़ा किसको खाना पसंद नहीं, पर कुछ कोठी बंगले वाले होते हैं जो बोलते हैं नो नो इट्स टू ऑयली, आई कांट ईट इट, आई एम ऑन अ डाइट। तो उन्हें बता देना चाहूंगा कि बारिश के मौसम में पकौड़ा नहीं खाया तो क्या लौड़ा खाया। इसलिए दोस्तों, ये डाइट वाइट की बकचोदी छोड़िए। 2 इंच गाढ़ मोटा हो जाने से कोई गाढ़ थोड़ी मार लेगा। ये लीजिए दोस्तों, बारिश में पकौड़ा खाइए और गाढ़ फाड़ कर सो जाइए।